Hi friends, welcome back to my channel. आज I have brought this new video for you which will tell you about this new camera of mine, M50, Canon M50. The camera which I have brought. This is not an actual unboxing video. I always check my electronics when I buy it in the shop. So I have bought this from Canon Borivali shop. This is the user manual. Then there is a camera, this which I'll obviously start with. You get this battery, you get this adapter which has this, you can charge your battery. Then that's the battery inside which I have already charged. Then we get this 16 GB memory card and the lens. So yes, this is gifted by my wife, which I'll be using for my travel vlog soon. So that's M50 camera. It's a mirrorless camera, and let's start with the how that to be operated. Let's start. So let's start with the camera. बहुत पतला है. So you can see that's not a DSLR thickness. Very light and thin. 24 megapixels camera है. And that is the good thing about this camera. कोई भी जो यहाँ पे यूट्यूबर्स देख रहे हैं ये वीडियो या वीडियो बनाना है, ब्लॉगिंग करनी है, तो ये पतला कैमरा आपको बहुत काम आएगा. ये जो आपकी बैटरी है इसमें चली गई. अभी ये जो 16 GB का मेमोरी कार्ड है, that I'll just insert inside and we are all set to go. Yes. So इसकी ये जो लेंस आती है, तो I'll just discuss about that. ये जो लेंस है, ये 15-45 जो लेंस है, ये लेंस आपको DSLR की लेंस नहीं है. दिस इज अ डिफरेंट लेंस. ये कैमरा मिररलेस कैमरा है विद 4K क्वालिटी टेक्नोलॉजी. तो ये आपको ये जो लेंस है यहाँ पे वाइट डॉट है. सो यू जस्ट हैव टू मैच दोस एंड इट्स ऑल रेडी टू यूज. इसका जो डिस्प्ले है वो काफ़ी अच्छा है. यू कैन जस्ट टर्न इट अराउंड द वे यू वांट टू. तो रेडी है ये. I'll just turn it on. यहाँ पे एक लॉक है, जो लॉक में अनलॉक करना है बेसिकली. जस्ट टू प्रेस एंड या सो इट्स ऑल रेडी. यू हैव दिस DSLR के जो जैसे यहाँ पे मोड्स है, मूवी रिकॉर्डिंग हो या मैनुअल रिकॉर्डिंग हो या कुछ भी क्रिएटिव फिल्टर्स एंड स्पेशल सीन्स. तो इट्स ऑलमोस्ट सिमिलर टू द DSLR. काफ़ी पतला है, ऐसे यू कैन लाइक इजीली व्लॉग. और हाँ, सबसे बड़ी खासियत क्या है, जब भी आपको किसी को आपको वीडियो बनाना है, आपका सेल्फी वीडियो बनाना है, तो ये आपको स्क्रीन बहुत काम आ सकती है. यू हैव टू सी हियर. देयर आर लॉट ऑफ ब्लॉगर्स हु डू मिस्टेक, जो यहाँ इसमें नहीं देखते, ये स्क्रीन में देखते हैं. और फिर जो पढ़ने वाला रहता है या जो वीडियो देख रहा रहता है, उसको लगता है कि भाई ये कहाँ पे दिख रहे हैं. तो कभी भी स्क्रीन पे मत दिखिए प्लीज़. कभी भी लेंस पे दिखे. आप कैमरा से कर रहे हो या आपके फ़ोन से कर रहे हो, ये स्क्रीन है जहाँ पे आपको देखना है और आपको बात करनी है आपके सब्सक्राइबर्स से. ठीक है. सो या ऑल सेट टू गो. मैं अभी आई एम जस्ट ऑन दिस वीकेंड आई एम गोइंग टू वन ऑफ द रोड ट्रिप जहाँ पे आई विल बी क्लिकिंग लॉट ऑफ पिक्स. तो आई कैन ऑब्वियसली टेल यू कैसे था इसका एक्सपीरियंस. ऑब्वियसली आई हैव ट्राइड माई फ्रेंड्स कैमरा, सो एक्सपीरियंस तो काफ़ी अच्छा था. दैट्स व्हाई आई ब्रॉट इट. Then this adapter, the adapter which I'm talking about, this camera costed me around 54,000 rupees Indian rupees में, जो मैंने बोरीवली के कैनन शॉप से लिया था. और ये जो एडाप्टर है जो 3-3.5 में आता है, ये आपको क्या हेल्प करता है कि ये आपका DSLR का लेंस आपको काम आता है. ये वाइट स्पॉट और ये वाइट स्पॉट मैच कर लिया एंड आपका DSLR की lenses यूज करना आप इसमें कर सकते हो. So I have a DSLR lens which I'll just plug in. ये जो 55-250 लेंस है मेरी, ठीक है, तो ये आपकी लगी इस पे. एंड यू कैन यूज दिस DSLR लेंस ऑल्सो, बट उसके लिए आपको वो एडाप्टर खरीदना पड़ेगा जो 3-3.5 की कॉस्ट आती है. ठीक है. तो ये आपका DSLR का भी लेंस लग सकता है. उसको आपके पास ये ऑलरेडी लेंस है. यू माइट कैन बाय एनी ऑफ द लेंसेज. DSLR खरीदनी है या ऐसे वाली खरीदनी है, दिस इज़ अ वेरी न्यू कैमरा, तो इसकी लेंसेज अभी तक ज़्यादा आई नहीं.
आई एम नॉट द राइट पर्सन जो आपको इसके स्पेसिफिकेशंस बता दे. I'll just mention some of the links in my description which you can have a look on them and just decide to buy it. But just quickly, ये vlogging के लिए बहुत अच्छा कैमरा है. You can see how slick is it. You can just move around and just take a selfie video and see how thin is it. यहाँ पे आप ट्राइपॉड लगा सकते हैं. आपका माइक के लिए भी ऑप्शन है, so your voice is clear and Wi-Fi, so everything is there in this camera. 54,000 rupees is cost. और किसी को भी ब्लॉगिंग करनी है, किसी को भी YouTube के चैनल चालू करना है या नया कैमरा लेना है, तो आई विल श्योरली रिकमेंड दिस. एंड इसका जो परफॉर्मेंस है अगले वीडियो में आई विल शो यू फॉर श्योर. टिल दैट टाइम I hope you have subscribed my channel. If not, then do subscribe it and share along with your friends. Thank you so much for watching my video. Thank you.